ब्रेक बाद स्वागत है आप सभी का कर्नाटका एक्सप्रेस में। और सबसे पहले खबर, जहां कर्नाटक के कोप्पल में विपक्ष ने सीएम बी एस येदियुरप्पा पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी सरकार किसान विरोधी सरकार है। आज प्रदेश में किसान आत्महत्या करने को मजबूर है। दूसरी तरफ सरकार बैंक कर्मचारियों को आदेश करती है कि अगर किसान कर्ज वापसी नहीं करें तो किसानों की संपत्ति कुर्की कर ले, जिसके कारण किसानों का परिवार सड़कों पर रहने के लिए मजबूर है। बीजेपी किसानों को सिर्फ वोट बैंक के लिए इस्तेमाल करती है। ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರ ಈಗ ನಮ್ಮ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರ ಯಾವುದೇ ಇರಲಿ, ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಇರಲಿ, ಬಿಜೆಪಿ ಇರಲಿ, ಜೆಡಿಎಸ್, ಅಧಿಕಾರ ಬರುವ ಮುಂಚೆದಲ್ಲಿ ನಾವು ರೈತರ ಸಾಲ ಮನ್ನಾ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ರೈತರಿಗೆ ಆ ಯೋಜನೆ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೀವಿ, ಈ ಯೋಜನೆ ಕೊಡ್ತೀವಿ, ರೈತರನ್ನ ಉದ್ಧಾರ ಮಾಡಿಬಿಡ್ತೀವಿ, ನೀರಾವರಿ ಯೋಜನೆ ತರ್ತೀವಿ ಅಂತ ಏನೆಲ್ಲ ಘೋಷಣೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಮತ್ತು ಪ್ರಣಾಳಿಕೆಯಲ್ಲೂ ಅವರು ಚುನಾವಣೆ ಪ್ರಣಾಳಿಕೆ ತರ್ತಾರೆ. ಆದರೆ ಗೆದ್ದು ಬಂದ ನಂತರ ಅದೇ ರೈತರ ಮೇಲೆ ಗುಂಡ ಬೀಜ ಗೊಬ್ಬರಕ್ಕೆ ಗುಂಡ ಹಾರಿಸ್ತಾರೆ, ರೈತರ ಸಾಲ ಮನ್ನಾ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಮಾಡಲ್ಲ. ರೈತರ ವಶಲಾತಿಗೆ ಅದು ಪ್ರಮುಖವಾಗಿ ಪಿಎಲ್ಡಿ ಬ್ಯಾಂಕ್ಗಳಲ್ಲಿ ಸಾಲ ಮಾಡಿದಂತ ರೈತರ ಕಟ್ಟು ಬಾಕಿದಾರರ ವಸೂಲಾತಿಗೆ ಈಗಾಗಲೇ ಕಠಿಣ ಕ್ರಮಗಳನ್ನು ಕೈಗೊಂಡಿದ್ದೀವಿ. ಜೊತೆಗೆ ಈಗಾಗಲೇ ಕೇಂದ್ರ ಬ್ಯಾಂಕಿನ ಒಂದು ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಕೂಡ ನಿರ್ಧಾರ ಮಾಡಿದಂತೆ बीजेपी द्वारा जेडीएस और कांग्रेस के विधायकों को अपनी ओर खींचने पर विधान परिषद सदस्य बसवराज होराटी ने कहा है कि अधिक खाने से उल्टी होती है, जो बात बीजेपी को अपने दिमाग में रखने की जरूरत है। खैर, ऐसे में बसवराज की इन टिप्पणियों का क्या मतलब है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। ಪಕ್ಷಾಂತರ ಮಾಡುವಂಥದ್ದು ಯಾರೇ ಇರಲಿ, ಈ ಪಕ್ಷಾಂತರ ಮಾಡಿ ಆಪರೇಷನ್ ಕಮಲ ಆಪರೇಷನ್ ಏನೇನು ಮಾಡಿ ಇದು ಪ್ರಜಾಪ್ರಭುತ್ವದಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಕೆಟ್ಟದಾದಂಥದ್ದು. ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷ ಇದ್ಕೊಂಡು ಸರಿಯಾಗಿ ಅವ್ರು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೀವಿ ನಡೆದಿತ್ತು, ಬಟ್ ನಮ್ಮವ್ರ ಮಿಸ್ಟೇಕ್ನಿಂದ ಅವ್ರು ಬಂದರು. ಈಗ ಇನ್ನೂ ಅಷ್ಟು ಮಂದಿ ತಗೊಳ್ಳೋದ್ರಿಂದ ಏನು ಕುಲಗೆಡಿಸುವಂಥ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡೋದು ಯಾರ್ದು ಸರಿಯಲ್ಲ, ಮಾಡಬಾರ್ದು. ಮತ್ತೆ ನನಗನಿಸಿದ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಹುಬ್ಳಿ ಮೇ ಜಬ್ ಸಿದ್ಧಾರ್ಥ ಮಯ್ಯ ಪ್ರದೇಶ ಮುಖ್ಯಾ ಹುವಾ ಕರ್ತಿ ಥೇ ತಬ್ಸೆ ಅಬ್ ತಕ್ पोस्टर को हटाया नहीं गया, जबकि उनकी अवधि कब की खत्म हो चुकी है। कई साल हुए मगर इतने सालों से ये बैनर यहीं पर है। हुबल्ली ईएसआई अस्पताल के पास इन बैनर पोस्टरों में सिद्धार्थ मैया को मुख्यमंत्री बताया गया है। फिलहाल ये देखने वाली बात होगी कि आखिर कब इन पोस्टरों को निगम हटाने वाला है। कलबुर्गी में जिला पंचायत सामान्य सभा का आयोजन किया गया। जिला पंचायत अध्यक्ष सुवर्ण बालजी के नेतृत्व में समारोह का आयोजन किया गया। इस दौरान शिवराज पाटिल रद्दे ने आरोप लगाते हुए कहा है कि कलबुर्गी जिला में अधिकतर अधिकारी जन प्रतिनिधियों से दुर्व्यवहार करते हैं, कोई भी आदेश देने पर उस पर काम नहीं किया जाता है, जिसके कारण लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। अब वो समय आ गया है जब इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो। ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಮಾಹಿತಿ ತಾವು ಇಟ್ಕೊಂಡು ಯಾರೆಲ್ಲ ಯಾವ್ಯಾವ ಇಯರ್ನಲ್ಲಿ ಎಕ್ಸ್ಪೆಂಡಿಚರ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಎಲ್ಲ ಅಧಿಕಾರಿಗಳನ್ನ ಹಾಕಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರೆ ಇವಕ್ಕೂ ಪಡೆಯೋದು ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಇವ್ರು ಏನ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅವ್ರಿಗೆ ತಾತ್ಸೆ ಕೊಡಬೇಕು. ಯಾರು ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅವ್ರು ತಾತ್ಸೆ. ಕಲಬುರಗಿ ರಾಜ್ಯ ಕಿಸಾನ್ ಸಂಘ ಔರ್ हरा सेना के लिए अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के लिए चुनाव हुआ। इस दौरान किसान संघ के कलबुर्गी उपाध्यक्ष शरणप्पा जामबली ने किसान संघ में भर्ती होने वाले लोगों को हरे रंग की शाल डालकर सम्मान किया और कहा कि हरा रंग किसानों के हित में काम करने के लिए होता है। वहीं बासनाल गांव में नई गांव खटक अध्यक्ष लक्ष्मी पुत्र अकलकोट और उपाध्यक्ष ईश्वर ಗರ್ಗಾಪುರ್ ನಿಯುಕ್ತ ಇವತ್ತಿನ ದಿವಸ 19ನೇ ತಾರೀಕು ಗೆಳೆಯವರಿ ಗ್ರಾಮ ಘಟಕದ ಶಾಖೆ ಬಸವ ಗ್ರಾಮದಲ್ಲಿ ಲಕ್ಷ್ಮೀಪುತ್ರ ಅಕ್ಕಲಕೋಟ್ ಇವರಿಗೆ ನಾವು ಘಟಕದ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಮಾಡಿರ್ತೇವೆ. ಅವರು ಯಾವುದಕ್ಕೆ ಷರತ್ತುಬದ್ಧವಾಗಿ ರೈತ ಸಂಘದಲ್ಲಿ ಹೋರಾಟ ಮಾಡಬೇಕು, ಯಾವಾಗ ಚಟುವಟಿಕೆಯಲ್ಲಿ ರೈತ ಸಂಘದ ಮೇಲೆ ಬೆಂಬಲ ಇರಬೇಕು.
कलबुर्गी में आयकर व्यापार निवृत्त अधिकारी की मौत हो गई है। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और केस दर्ज कर आगे की जांच की बात कही है। पुलिस ने कहा है कि सैडम रोड के पास अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी जिसमें उनकी मौत हो गई। कलबुर्गी विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र में पूरी घटना बताई जा रही है। ಅದಾದ್ಮೇಲೆ ಸೈಟಿಗೆ ಹೋದ್ರೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಯಾರು ಹೇಳ್ಬಿಟ್ಟೆ ಮತ್ತೆ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಬಂದಿದ್ದಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಪ್ರತಿನಿಧಿ ಯಾವುದು ಮಾಹಿತಿ ಮಾಹಿತಿ ಅಂದ್ರೆ ಹುಡುಗ ಅವ್ರು ಬಂದಿದ್ದಾನೆ ಅಂತ ನಮ್ಮ ಹುಡುಗ ಹೇಳಿದ್ನು. ಟಿಕೆಟ್ ನೋಡಿ ಮಾತಾಡೋದು ನಾನು ಹೋಗಿದ್ದೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗೋರಿಗೂ ಇದ್ದಿರಲಿಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಬಂದಿದ್ದು ಗೊತ್ತಾಯ್ತು. ನಿಮ್ಗೆ ಯಾವಾಗ ಗೊತ್ತಾಯ್ತು? ನಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಾಗಿದ್ದು 9:30 ಗೊತ್ತಾಯ್ತು. ಬಳ್ಳಾರಿ ಮೇ ಕೃಷಿ ಸಹಕಾರ ಸಂಘ ಕಾ ಚುನಾವ್ ಹುವಾ ಹೈ ಜಿಸ್ಮೇ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಕೆ ರೂಪ್ ಮೇ ಅಧಿಲೇಖಿ ಅಜಿನಪ್ಪಾ ಔರ್ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷ ಕೆ ರೂಪ್ ಮೇ उपार बसवराज ने जीत दर्ज की है जिसके बाद जिला कंपली तालुका के देवल हल्ली गांव में जश्न का माहौल देखने को मिला है। आपको बता दें कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के चुनाव में दोनों स्थानों पर केवल एक ही नाम पत्र दाखिल किया गया था। बेलगांव में झोला छाप डॉक्टर खुलेआम लोगों की जान से खिलवाड़ कर रहे हैं। कागवड़ तालुका में मूले गांव में ये फर्जी डॉक्टर पिछले 15 साल से क्लिनिक चला रहे हैं। खबर को प्रमुखता से दिखाए जाने के बाद जिला प्रशासन हरकत में आया और फर्जी डॉक्टर के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की बात कही। आपको बता दें कि फर्जी डॉक्टर का नाम पांडुरंग खोत है और वह ये मूलतः महाराष्ट्र के खंगली के कवटे मंगकाल गांव का रहने वाला है। उसने अस्पताल में 2 बेड रख रखे थे जहां पर रात में भी मरीजों को भर्ती किया जाता था और बीईएमएस के फर्जी सर्टिफिकेट लेकर वो अस्पताल चला रहा था। सरकार के नियम के अनुसार वैद्यकीय सेवा देने के लिए जरूरी दस्तावेजों के साथ साथ उन्हें ज्ञान भी रहना चाहिए लेकिन शासन के इस आदेश की धज्जियां उड़ाई जा रही थी। मंगलौर में कचरा डंपिंग यार्ड की समस्या हल नहीं होने के कारण सड़कों पर पिछले 1 सप्ताह से जहां तहां कचरे के ढेर देखे जा रहे हैं। सिटी मार्केट का इलाका हो या फिर शहर के रिहायशी इलाके या फिर अस्पतालों और शिक्षण संस्थानों के आसपास भी कई जगहों पर कचरे का पहाड़ बना हुआ है। कचरा निस्तारण की विकराल होती समस्या पर समय रहते ध्यान नहीं देने के कारण गंदगी और शहर के कई इलाकों में लोग बेहाल है। मंगलौर से पुत्तूर की ओर जाने वाले रास्तों पर तो लोगों को निकलने में भी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इधर निगम ने कचरे को हटाने की बात कही है। ಮೊದಲು ಕೂಡ ಕಸ ಇತ್ತು, ಈಗ ಅದಕ್ಕಿಂತ ನಂತರ ತುಂಬಾ ಸೇಫ್ ಆಗಿದೆ. ಈಗ ಕೆಲಸ ಎಲ್ಲ ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಕಸ ತಂದಾಕುವುದು ನಾವಲ್ಲ, ಹೊರಗಿನವನು ಲಾರಿಯಲ್ಲಿ ತಂದಾಗ್ತಾರೆ. ನಾವು 15 ದಿವಸಕ್ಕೊಮ್ಮೆ ನಾವು ತೆಗೆದು ಅದನ್ನು ಕ್ಲೀನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇನ್ನು ಸಿಸಿ ಕ್ಯಾಮೆರಾ ಹಾಕಿದ್ದೇವೆ, ಬೋರ್ಡ್ ಹಾಕಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಬರೆದಿಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ಇನ್ನು ಕೆಲವರು ಸುಮ್ಮನೆ ಇಲ್ಲದೆ ಇದಕ್ಕೆ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಕೂಡ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. कर्नाटक में मंगलुरु हवाई अड्डे के टिकट काउंटर के निकट एक लावारिस बैग मिलने से बम की दहशत फैल गई। आपको बता दें कि हवाई अड्डे की सुरक्षा में तैनात केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ने क्षेत्र की घेराबंदी की। मंगलुरु पुलिस आयुक्त पीएस हर्ष पुलिस टीम के साथ हवाई अड्डे पर पहुंचे बम निरोधक दस्ते ने खोजी कुत्तों और मेटल डिटेक्टर्स की मदद से व्यापक तलाशी अभियान शुरू किया और वहां से सुरक्षित रूप से उसे हटाया गया। वहीं संदिग्ध को सीसीटीवी में देखा जा सकता है, वहां से सुरक्षित रूप से उसे हटाया गया। मंगलौर में एयरपोर्ट पर संदिग्ध बैग में आईडी मिलने के बाद प्रदेश के सभी एयरपोर्ट पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इसी कड़ी में बेलगाम सांबरा एयरपोर्ट में ही हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। एयरपोर्ट प्रबंधन ने पुलिस हाई सिक्योरिटी नियुक्त की है। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ के कई इलाकों में विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। कर्नाटक में भी लोग इसके विरोध में सामने आ रहे हैं। वहीं बीदर में नागरिकता संशोधन कानून, राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर और राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर के विरोध में हजारों की संख्या में छात्र सड़कों पर उतर आए। इस दौरान छात्रों ने हाथों में तिरंगा लेकर एनआरसी एनपीआर के साथ सीए का विरोध किया। इस विरोध प्रदर्शन के दौरान सड़क पर लंबा जाम भी देखने को मिला। हुबली में भी नागरिकता संशोधन कानून, राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर और राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर का विरोध किया गया जिसमें अंजुमन इस्लामिया संस्था के नेतृत्व में केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। लोगों ने इन्हें
नगर ईश्वर नगर से रैली निकालते हुए तहसील ऑफिस पहुंचकर ज्ञापन सौंपा और सरकार से कानून को वापस लेने की मांग की। धारवाड़ में हिंदू राष्ट्र जागृति सभा का आयोजन देव दन्य सभा भवन में किया गया। हिंदू जन जागृति समिति की ओर से समारोह को किया गया। कार्यक्रम में हिंदू धर्म परंपरा और हिंदू संगठनों के आवश्यकताओं की जानकारी दी गई और साथ ही कहा कि उसका उद्देश्य दूसरे देश से आए हिंदुओं को निवास की सुविधा और कई तरह से हिंदुत्व विचारों का ज्ञान देना भी है। ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷಗಳನ್ನು ಕೂಡ ಹಿಂದೂ ರಾಷ್ಟ್ರ ಶಬ್ದವನ್ನು ಉಲ್ಲೇಖ ಜಾಗೃತಿ ಸಭೆಯ ಪ್ರಭಾವ ಕೇವಲ 16-17 ಲಕ್ಷ ಜನರಲ್ಲ ಅದು ಇವತ್ತು ಸಭೆಗಳಲ್ಲಿ ವಿಧಾನಸಭೆಗಳಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಸಂಸತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಇವತ್ತು हुब्बल्ली में 2 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय पतंगोत्सव रंगारंग आयोजन हुआ। पतंगोत्सव का उद्घाटन शंकर पाटिल मोनैन कोप्पा अमृत देसाई प्रदीप शेट्टर ने किया। वहीं इस दौरान केंद्र सचिव प्रहलाद जोशी भी मौजूद रहे। कुसुगल मार्ग स्थित ऑक्सफोर्ड कॉलेज मैदान पर सैकड़ों पतंग और लटाई का वितरण किया गया। इस दौरान न सिर्फ पतंगबाजी हुई बल्कि परंपरागत व्यंजनों का जायका और बग्घी पर सैर सपाटों का लुत्फ भी शहरवासियों ने उठाया। वहीं मैदान पर पतंगबाजों के बीच में कमिश्नर कलेक्टर भी बच्चे बन गए थे। और इसी बीच बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राजगढ़ से, जहां ब्यावरा की घटना के बाद प्रशासन की कार्रवाई सामने आई है। ब्यावरा के एसडीएम रमेश पांडे को हटाया गया है। निष्क्रियता के आरोप में उन्हें हटाया गया है जिसमें संदीप अष्टाना नए एसडीएम होंगे। थप्पड़ कांड में अधिकारियों पर भी गाज गिरनी शुरू हो गई है। तो एसडीएम को हटा दिया गया है ब्यावरा थप्पड़ कांड के बाद। और ज्यादा जानकारी के साथ थोड़ा सा दिनेश शर्मा फोन लाइन से जुड़ गए। दिनेश, एसडीएम तो हटा दिए गए, लेकिन और किन अधिकारियों पर गाज गिर सकती है? मैम, अभी एसडीएम ब्यावरा एसडीएम को हटाया गया, उनके जगह राजगढ़ एसडीएम संजय अस्थाना को कार सौंपा गया है। इस दौरान अभी कलेक्टर पर भी गाज गिरने के पूरे आसार है, क्योंकि भाजपा कार्यकर्ता सहित बड़े पदाधिकारी इसी मांग पर अड़े हुए हैं कि कलेक्टर पर FIR और उनसे पद से निष्कर्ण किया जाए। चलिए, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए दिनेश। बुलेटिन में इतना ही। कुछ और खबरों के लिए देखते रहिए स्वराज एक्सप्रेस।